हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम आपको बताएंगे कि थ्रेड मशीन पे कैसे पाइप को थ्रेडेड बनाया जाता है। हमारे साथ रहिएगा वीडियो में और वीडियो एंड तक वॉच कीजिएगा। ये हमने पाइप लगा लिया है थ्रेड मशीन के अंदर। थ्रेड मशीन के अंदर हम लोगों ने पाइप लगा लिया। हमको जितना पाइप चाहिए हम उतना पाइप कटिंग कर लेंगे। अभी ये पाइप कट रहा है, आप लोग देख रहे हैं। दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को जो है ना लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। ये पाइप कट गया है, इसको आगे थोड़ा सा फाइल मारेंगे। इसको फाइल करेंगे। ये पाइप को फाइल मार लिया। अभी हम अडाई जो है वो एडजस्ट करेंगे। 2 इंच का हमारा पाइप है, अडाई ऑलरेडी जस्ट है। ओके, दोस्तों अभी पाइप को थ्रेड डाल रहे हैं। हाँ जी, फाइनली हम लोगों ने थ्रेड बना लिया है पाइप को। अभी हम इसका थ्रेड चेक करेंगे कि हमारा थ्रेड ओके है। जी हाँ दोस्तों, थ्रेड जो है ना बिल्कुल ओके है। अगर आप मज़ीद ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।